अस्सलाम वालेकुम भजन, ये हैं 13 बकरियां जो आपने कई 50,000 वाली साबर पे वीडियो पे थे। आना यार बकरियां चला के दिखा, आप हमारा भी चेक कर लें माशाल्लाह बकरियों का। ठीक है, बकरियां तो वैसे सारी गब्बन है, गब्बन करके नहीं दे रहा, ठीक है ना, खाली करके दे रहा हूँ। 3 महीने की, कोई 3.5 महीने की, कोई 2 महीने की, कोई 1.5 महीने की, कोई 2.5 महीने की, मुख्तलिफ गब्बन है माशाल्लाह। आने दे यार, लाट में अगर 1-2 खाली भी हो जाती हैं, ब्रीडर लाजमी है, लाट में आप रख लें इंशाल्लाह ताला। ठीक है, आने दे यार, ये कॉल करें, मैं आपका वेट कर रहा हूँ इंशाल्लाह ताला। बकरियां सारी अच्छी है माशाल्लाह।